मैं कोल्ड ड्रिंक हूँ। मैं तुरंत फ्रेशनेस और स्वीटनेस देता हूँ, पर मेरे शुगर और एसिड बॉडी को धीरे धीरे थाका देते हैं। इसलिए मुझे कभी कभी और लिमिट में एंजॉय करो। मैं मैगी हूँ। मैं कंफर्ट और नॉस्टैल्जिया देता हूँ, पर ज्यादा हो जाऊँ तो बॉडी को हेवी फील करा देता हूँ। इसलिए मुझे मैं चॉकलेट हूँ। मैं मूड को अपलिफ्ट करता हूँ और थोड़ी सी खुशी देता हूँ, पर ज्यादा शुगर बॉडी को अफेक्ट कर सकती है। मैं एनर्जी ड्रिंक हूँ। मैं ट्यूरेंट अलर्टनेस देता हूँ, पर कैफीन और शुगर बॉडी को बाद में क्रैश करा सकते हैं। इसलिए मुझे समाज के यूज करो।